लेविटिकस 24 चैप्टर हम पढ़ेंगे इंग्लिश में किंग्स जेम्स वर्जन में से, हिंदी में पढ़ेंगे बीएसआई बाइबल में से। लेविटिकस 24 चैप्टर। पवित्र आत्मा हमारी मदद करो, वचन की गहरी दोस्ती में हमको उतारिए और परमेश्वर जो चाहता है उस ज्ञान बुद्धि समझ प्राप्त करने के लिए हमारी मदद कीजिए। जो भी लेवीय व्यवस्था में लिखा है इसकी गहरी बात है, खुदा परमेश्वर के साथ किस प्रकार से मनुष्य क्या संबंध स्थापित कर रहा था, क्या हो रहा था, किस प्रकार से वो व्यवस्था काम आ रही थी, हमको सीखने के लिए मन है। अगर आप हमारे काबिलियत जानते हैं और आप देना चाहते हैं ये रहस्य हमें ज़रूर दीजिए पिता, और हम आपके राज्य के इस्तेमाल करें इसमें। पिता परमेश्वर नासरी यीशु के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर। आमीन आमीन आमीन। हम पढ़ेंगे लेविटिकस 24 चैप्टर 1 वर्स से। द ऑयल फॉर द लैम्प्स द शू ब्रेड शेलोमिथ्स सन ब्लास्फेमिथ ऑफ मर्डर द ब्लास्फेमर स्टोन। फर्स्ट वर्स से। एंड द लॉर्ड स्पेक अनटू मोसेस सेइंग कमांड द चिल्ड्रन ऑफ इसराइल दैट दे ब्रिंग अनटू द प्योर ऑयल ऑलिव बीटन ऑफ फॉर द लाइट टू कॉज द लैम्प्स टू बर्न कंटिन्यूअली विदाउट द ऑयल ऑफ द टेस्टिमोनी इन द टैबरनेकल ऑफ द कॉन्ग्रीगेशन शाल आरोन ऑर्डर इट फ्रॉम द इवनिंग अनटू द मॉर्निंग बिफोर द लॉर्ड कंटिन्यूअली इट शाल बी अ स्टैट्यूट फॉर एवर इन योर जनरेशंस। He shall order the lamps upon the pure candlestick before the Lord continually. And thou shalt take fine flour and bake 12 cakes. Thereof 2/10 deals shall be in one cake, and thou shalt set them in 2 rows, 6 on a row, upon the pure table before the Lord. And thou shalt put pure frank incense upon each row, that it may be on the bread for a memorial, even an offering made by fire unto the Lord. Every Sabbath he shall set it in order before the Lord continually, being taken from the children of Israel by an everlasting covenant. And it shall be Aaron's and his sons, and they shall eat it in the holy place, for it is most holy unto him of the offerings of the Lord made by fire by a perpetual statute. And the son of an Israelitish woman whose father was an Egyptian went out among the children of Israel, and this son of the Israelitish woman and a man of Israel strove together in the camp, and the Israelitish woman's son blasphemed the name of the Lord and cursed, and they brought him unto Moses, and his mother's name was Shilomith, the daughter of Dibri of the tribe of Dan, and they put him in ward that the mind of the Lord might be showed them. And the Lord spake unto Moses, saying, Bring forth him that hath cursed without the camp, and let all that heard him lay their hands upon his head, and let all the congregation stone him. And thou shalt speak unto the children of Israel, saying, Whosoever curseth his God shall bear his sin, and he that blasphemeth the name of the Lord, he shall surely be put to death. And all the congregation shall certainly stone him, as well the stranger as he that is born in the land, when he blasphemeth the name of the Lord shall be put to death, and he that killeth any man shall surely be put to death, and he that killeth a beast shall make it good, beast for beast. And if a man cause a blemish in his neighbor as he hath done, so shall it be done to him. Breach for breach, eye for eye, tooth for tooth, as he hath seized
a blemish in a man, so shall it be done to him again. And he that killeth a beast, he shall restore it. And he that killeth a man, he shall be put to death. Ye shall have one manner of law, as well for the stranger as for one of your own country. For I am the Lord your God. And Moses spake to the children of Israel, that they should bring forth him that had cursed out of the camp, and stone him with stones. And the children of Israel did as the Lord commanded Moses. इसी अध्याय को हम हिंदी में पढ़ेंगे, BS है बाइबल में से, लेवीय व्यवस्था 24 अध्याय, पहले वचन से, पवित्र दीपकों को सजाना, पहले वचन से। फिर यहोवा ने मूसा से कहा, इसराइलियों को यह आज्ञा दे कि मेरे पास उजियाला देने के लिए कुट के निकाला हुआ जैतून का निर्मल तेल ले आना कि दीपक नित्य जलता रहे। हारून उसको मिलाप वाले तंबू में साक्षी पत्र के बीच वाले पर्दे से बाहर यहोवा के सामने नित्य सांझ से भोर तक सजा कर रखे। यह तुम्हारी पीढ़ी पीढ़ी के लिए सदा की विधि ठहरे। वह दीपकों के स्वच्छ दीवट पर यहोवा के सामने नित्य सजाया करे। भेंट की रोटियां, पांच वचन से आगे, तो मैदा लेकर 12 रोटियां पकवाना। प्रत्येक रोटी में एपा का 2/10 अंश मैदा हो। तब उनकी 2 पंक्तियों करके एक एक पंक्ति में 6-6 रोटियां स्वच्छ मेज पर यहोवा के सामने धरना, और एक एक पंक्ति पर चोखा लोबान रखना कि वह रोटी पर स्मरण दिलाने वाली वस्तु और यहोवा के लिए हव्य हो। प्रति विश्राम दिन को वह उसे नित्य यहोवा के सम्मुख क्रम से रखा करे। यह सदा की वाचा की रीति इसराइलियों की ओर से हुआ करे, और वह हारून और उसके पुत्रों की होंगी, और वे उनको किसी पवित्र स्थान में खाए, क्योंकि वह यहोवा के हव्यों में से सदा की विधि के अनुसार हारून के लिए परम पवित्र वस्तु ठहरी है। ईश्वर निंदा का दंड, 10 वचन से आगे, उन दिनों में किसी इसराइली स्त्री का बेटा जिसका पिता मिस्री पुरुष था इसराइलियों के बीच चला गया, और वह इसराइली स्त्री का बेटा और एक इसराइली पुरुष छावनी के बीच आपस में मारपीट करने लगे, और वह इसराइली स्त्री का बेटा यहोवा के नाम की निंदा करके शाप देने लगा। यह सुनकर लोग उसको मूसा के पास ले गए। उसकी माता का नाम शलोमित था, जो दान के गोत्र के दिब्री की बेटी थी। उन्होंने उसको हवालात में बंद किया, जिससे यहोवा की आज्ञा से इस बात पर विचार किया जाए। तब यहोवा ने मूसा से कहा, तुम लोग उस शाप देने वाले को छावनी से बाहर ले जाओ, और जितनों ने वह निंदा सुनी हो वे सब अपने अपने हाथ उसके सिर पर टेके। तब सारी मंडली के लोग उस पर पथराव करें, और तो इसराइलियों से कहे कि कोई क्यों न हो जो अपने परमेश्वर को श्राप दे, उसे अपने पाप का भार उठाना पड़ेगा। यहोवा के नाम की निंदा करने वाला निश्चय मार डाला जाए। सारी मंडली के लोग निश्चय उस पर पथराव करें, चाहे देशी हो चाहे परदेशी। यदि कोई उस नाम की निंदा करे तो वह मार डाला जाए। फिर जो कोई किसी मनुष्य को प्राण से मारे वह निश्चय मार डाला जाए। जो कोई किसी घरेलू पशु को प्राण से मारे वह उसे भर दे, अर्थात प्राणी के बदले प्राणी दे। फिर यदि कोई किसी दूसरे को चोट पहुंचाए तो जैसा उसने किया हो वैसा ही उसके साथ भी किया जाए, अर्थात अंग भंग करने के लिए करने के बदले अंग भंग किया जाए, आंख के बदले आंख, दांत के बदले दांत। जैसी चोट जिसने किसी को पहुंचाई हो वैसी ही उसको भी पहुंचाई जाए। पशु को मार डालने वाला उसको भर दे, परंतु मनुष्य को मार डालने वाला मार डाला जाए। तुम्हारा नियम एक ही हो,
जैसा देशी के लिए वैसा ही परदेशी के लिए भी हो। मैं तुम्हारा परमेश्वर यहोवा हूँ। अतः मूसा ने इसराइलियों को यह समझाया, तब उन्होंने उस शाप देने वाले को छावनी से बाहर ले जाकर उस पर पथराव किया, और इसराइलियों ने वैसा ही किया जैसा यहोवा ने मूसा को आज्ञा दी थी। थैंक यू जीसस, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। इन वचनों में हमें फिट एंड फिक्स कर, ईश्वरीय रचना डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आ। नासरी यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमेन, आमेन, आमेन। 2 ईयर्स बाइबल रीडिंग प्लान, 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान। एक्ट्स 21 चैप्टर 1 वर्स से 9 वर्स, सैम्स 37 चैप्टर। प्रेरितों की काम 21 अध्याय 1 वचन से 9 वचन, भजन संहिता 37 अध्याय। हम पढ़ेंगे अकेले में, पर्सनल टाइम में। और हम परमेश्वर को, परमेश्वर के आत्मा को ये अवसर देंगे कि वह हमें वचन के ऊपर ध्यान लाए, और हमें जो सुधार करना चाहिए वो वचनों के आधार से हमारे अंदर वो सुधार को बिठा सके और हम उसे ग्रहण कर सके। निश्चित परमेश्वर का आत्मा हमारे साथ होना चाहिए ये बाइबल रीडिंग करते वक्त। हमने किसी भी प्रकार से इसे कर सकते हैं बाइबल रीडिंग, ज़रूरी नहीं सभियों ने पर्सनल टाइम में, व्यक्तिगत समय में इसे पढ़ना है। आपको जैसा परमेश्वर का आत्मा अगुवाई करे वैसे इसे पढ़ सकते हैं। निश्चित इतना ही करना है कि परमेश्वर के आत्मा ने हमको सिखाना है वचनों को, निश्चित हमने परमेश्वर के आत्मा का लाभ उठाना है। प्रभु यीशु मसीह हम सब के साथ बना रहे। आमेन, आमेन, आमेन। परमेश्वर पिता, पवित्र आत्मा हमें फिट एंड फिक्स कर, ईश्वरीय रचना कर हमारे अंदर इन वचनों के द्वारा, हमें डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आ। नासरी यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता। आमेन, आमेन, आमेन।